नमस्कार, मैं न्यूरोथेरेपिस्ट विवेक। हमारे यूट्यूब चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है। अगर आपको खाँसी की प्रॉब्लम है, अभी सर्दियों का मौसम भी आने वाला है, किसी भी तरह से अगर आपको खाँसी होती है, चाहे वो सूखी खाँसी हो या फिर गीली खाँसी हो, जिसमें कि खाँसते-खाँसते आपका चेहरा पूरा लाल हो जाता है, तो इसके लिए न्यूरोथेरेपी का बहुत एक छोटा-सा ट्रीटमेंट आप कर सकते हो, जिसको करने के लिए सिंपली आपको अपने बाएँ हाथ के अंगूठे को यूज़ करना है और गले वाले हिस्से पे यहाँ पे आप टैल्कम पाउडर लगाकर 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 10 टाइम्स पहले लेफ्ट रबिंग करेंगे, उसके बाद 10 टाइम्स हम राइट रबिंग करेंगे और 1 मिनट के गैप से ऐसा हम 3 बार करेंगे, जिसको करने से हमारी खाँसी की जो प्रॉब्लम होती है उसमें बहुत रिलीफ होता है, हमें बहुत आराम होता है। तो न्यूरोथेरेपी का एक छोटा-सा ट्रीटमेंट आप अपनाइए और अपना फीडबैक हमारे चैनल पे ज़रूर शेयर कीजिए। धन्य